एक अकेला कबूतर विशाल आकाश में थकान से उड़ रहा है। उसके पंख हवा के खिलाफ संघर्ष कर रहे हैं। कबूतर नीचे खोजता है। उसकी तीक्ष्ण आंखें शहरी फैलाव के बीच एक अभयारण्य की तलाश में है। कबूतर छत पर सूख रहे पेड़ को देखता है। उसे लगता है कि यह एक पत्ती है। वह उस पर बैठ जाता है। अचानक हवा का एक झोंका छत पर शांति भंग कर देता है। कागज का एक पैड हवा में ऊपर उठता है। हवा में बेतरतीब ढंग से नाचता है। कोलाहल से चौंकाया हुआ एक कबूतर उड़ान भरता है। उसके पंख बेतहाशा फड़फड़ाते हैं। कबूतर अशांत हवा में उड़ते हुए भ्रमित और डरा हुआ लग रहा है।